हेलो दोस्तों, आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग एक मज़ेदार टॉयज़ की जो है इंडियन टॉय ट्रेन सेंटी की तरफ से, जो बहुत ही मशहूर है बच्चों में। उसको हम आज अनबॉक्स करके चेक करने वाले हैं। तो ये है बॉक्स सेंटी टॉय ट्रेन। यहाँ पे बॉक्स पे दिया हुआ है अनस्क्रू कैसे करना है, 2AA बैटरी है, असेंबली ट्रैक कपलिंग कैसे करना है और कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है। दिस इज़ द फ्रॉम सेंटी टॉयज़, मेड इन इंडिया। ये आपको अमेज़ोन पे या फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा 500 to 600 के रेंज में। और कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं यहाँ पर। पैरामीटर 203। ये है अपना बॉक्स। अंदर है राजधानी एक्सप्रेस AC कोचेस। जी हाँ, राजधानी एक्सप्रेस दी हुई है अंदर AC कोचेस की। तो ये है अपना इंजन, कुछ इस तरह। यहाँ पे AA बैटरी अपने को 2 डालनी पड़ेगी, स्क्रू दिया हुआ है। और ये है 1, 2, 3 and 4 AC कोचेस, कुछ इस तरह से। या राजधानी की AC कोचेस बहुत बढ़िया है दोस्तों। ये है कपलिंग के लिए दिया हुआ राजधानी एक्सप्रेस AC चेयर का। बिल्कुल ही अच्छी है। कुछ ट्रैक्स दिए हुए हैं 1, 2, 3, 4, 5। ये 5 ट्रैक्स इधर है और ये कुछ और ट्रैक्स है। ये भी शायद 5 ही होंगे। एक बार देख लेते हैं। 1, 2, 3, 4 and 5। यस, तो ये 10 ट्रैक्स ये हुए और ये शायद स्ट्रेट ट्रैक्स है। ये शायद 4 दिए हुए हैं, 1, 2, 3 and 4, 4 ट्रैक्स स्ट्रेट। तो चलो दोस्तों, फटाफट ट्रैक को लगा लेते हैं। ओके, हम लोग पहले AA बैटरी, 2 बैटरी लगेगी, बैटरी डाल लेते हैं। ये गई अपनी बैटरी। वापस डब्बे को बंद कर देते हैं। मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ इसको चलाने के लिए। ये ट्रैक कुछ इस तरह अपने को लॉक करनी है। बहुत इजी है, आप आराम से कर सकते हो। उसको नॉब दिए गए हैं, उसमें आपको ट्रैक्स को फिक्स करना है। तो हम लोग सब ट्रैक्स फिक्स कर लिए हैं। और ये है अपना ट्रैक सेट, बहुत बड़ा है। इस प्राइस रेंज में तो बहुत ही अच्छा है। ये कुछ इस तरह ये दिखेगा, अंडे की शेप में। और दोस्तों, ये अपनी राजधानी एक्सप्रेस निकल चुकी है अपने सफ़र पे दिल्ली टू मुंबई की तरफ। बहुत बढ़िया है। सामने लाइट भी दिया गया है। साउंड भी बहुत अच्छा आता है ट्रैक्स का, ट्रेन का, बहुत बढ़िया। तो चलो चलाते हैं अपनी राजधानी एक्सप्रेस को।
अच्छा दोस्तों, तो ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे प्रणील टॉयज़ रिव्यू चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और हाँ, बेल आइकन दबा दीजिए। थैंक यू।